वेलकम टू एजुटेक डेस्क। आपका एजुटेक डेस्क पे स्वागत है। श्योर है कि आपके मोबाइल में भी साउंड का प्रॉब्लम आ गया है और सब कुछ ओके है, मतलब कि साइलेंट मोड पे भी नहीं है और वीडियो में अभी आवाज़ आ रही है, सब कुछ ओके है। बट जब कोई कॉल कर रहा है तो आपको आवाज़ नहीं आती, मतलब रिंगटोन नहीं बज रहा है और उस मिस कॉल पड़ जाती है। तो चलिए हम इसका सॉल्यूशन ढूंढते हैं। देखिए मेरे हाथ पे जो मोबाइल है ये रियलमी का मोबाइल है, तो इसका हम सॉल्यूशन देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। देखिए सबसे पहले आपको ऊपर से नीचे ड्रैग करना होगा। देखिए जब आपने ड्रैग किया है तो देखिए सबसे ऊपर ही दिख रहा है टर्न ऑफ डू नॉट डिस्टर्ब। इसमें क्या लिखा हुआ है? डू नॉट डिस्टर्ब इज़ ऑन, द फ़ोन विल बी साइलेंट विथ नो वाइब्रेशन एक्सेप्ट फॉर ऑलवेज अलाउड आइटम्स। देखिए सबसे पहले इसमें यही कंडीशन है कि डू नॉट डिस्टर्ब आपका ऑन है, कोई भी कॉल करेगा तो आपको वॉल्यूम सुनाई नहीं देगा, मतलब कि रिंगटोन सुनाई नहीं देगा। ठीक है, देखिए ये हमारा नॉर्मल है। अगर हम इसी को करते हैं तो देखिए वाइब्रेशन मोड हो गया। अब दोबारा करते हैं तो ये हमारा साइलेंट हो गया और ऐसा करते हैं तो ये नॉर्मल है। नॉर्मल होने के बाद भी हमारी कॉल नहीं आ रही, कॉल आ रही है बट रिंगटोन नहीं बज रहा है। तो सबसे पहले हम इसको ऑन है तो इसको हम ऑफ़ कर देंगे। देखिए हम इसको दबाया, देखिए ये ऑफ़ हो गया। ठीक है, अब हम अगर कोई भी कॉल करेगा तो हमारा रिंगटोन बजेगा और सुनाई देगा। उम्मीद है कि मैंने जितना भी बताया आपको समझ में आ गया और प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।